Hello students, how are you all? I am here once again with you with video number 3 on the Tiger King. This is SP Singh, PGT English from KV1 Sagar. So we are now beginning with the part number 4 of the textbook. This is video number 3 and part number 4 of the text. We discussed how King was able to save his kingdom when he was about to lose his throne. Now, Maharaja's tiger mission continues. He has resolved already that he will kill 100 tigers. Maharaja's tiger hunts continued to be highly successful. Within 10 years, he was able to kill 70 tigers. On an average, 7 per year. Acha average tha, very nice. And after he had killed 70 tigers, see, one problem arose. What was that? See that one. An unforeseen hurdle brought his mission to a standstill. Important question, this one. Unforeseen hurdle, right? Unexpected problem. And this brought his tiger mission to a standstill, to a halt. Tiger hunting mission, ruk gaya. Kya tha? The tiger population became extinct in the forests of Pratibandhapuram. उसके किंगडम प्रतिबंधपुरम में जितने भी टाइगर्स थे देयर वर 70 टाइगर्स ओनली एंड महाराजा हैज किल्ड ऑल 70 टाइगर्स नॉट इवन अ सिंगल लाइव टाइगर वॉज लेफ्ट इन द फॉरेस्ट ऑफ प्रतिबंधपुरम दिस इज द रियल रीजन सारे मार डाले हाउ पिटिएबल खैर बस बट राइटर कल्कि इज प्रेजेंटिंग अ ब्यूटिफुल सटायर ब्यूटिफुल सटायर एंड ब्यूटिफुल एग्जाम्पल ऑफ ह्यूमर इसको कितने शानदार सटायर के साथ प्रेजेंट किया गया है कि रियल रीजन तो टाइगर्स का मरने का है वो महाराजा ने है जो मार डाली पर इस बात को सीधे नहीं कहा उसने कि महाराजा ने मार डाली देखिए कितने फनी रीजन्स के साथ आ रहा है कि टाइगर मर कैसे गए ख़त्म कैसे हो गए हाउ डिड द टाइगर पॉपुलेशन एक्सटिंक्ट इन द फॉरेस्ट ऑफ प्रतिबंधपुरम ये कहलाता है सटायर इसको देखिए आप क्या कह रहा राइटर हु नोस Whether the tigers practiced birth control? Very interesting. Tiger population kaise kam ho gayi? Probably the tigers have started practicing the birth control. I hope you understood. Probably they have adopted the family planning program of government of India. Hum do, hamare do. Family planning kar rahe hain tigers. Hum do, hamara ek. Ya par hum do, hamara koi nahi. Probably they are using some contraceptives. Tigers are taking some contraceptive pills or tigers are using some birth control devices or is reason ke karan tiger population has become extinct in the forest of Pratibandhapuram. Very funny. What an interesting reason. Another one. Or committed harakiri. Harakiri is a ritual in Japan and it's a ritual of committing community suicide. वो जो sumo होते हैं उधर पर आपको मालूम होगा वो जब बहुत बीमार हो जाते हैं क्योंकि बहुत overweighted होते हैं तो आखिरकार जब उन इतनी सारी बीमारियाँ हो जाती हैं वो एक community suicide कर लेते हैं एक साथ बहुत सारे तो खैर वो तो ritual है यहाँ पर tigers पर apply किया कल्कि ने कि probably Tigers might have committed harakiri, they might have committed community suicide. सारों ने एक साथ करके आत्महत्या कर ली टाइगर्स ने इसलिए खत्म हो गए वेरी इंटरेस्टिंग एक और सिंपली रैन अवे फ्रॉम द स्टेट प्रोबेबली वो इस प्रतिबंधपुरम से भाग गए क्यों बिकॉज दे डिजायर्ड टू बी शॉट बाय ब्रिटिश हैंड्स अलोन वेरी फनी वेरी इंटरेस्टिंग रीजन राइट दे न्यू वेरी वेरी वेल सी द सटायर दे न्यू वेरी वेरी वेल कि डेथ तो है मरना तो है कहीं ना कहीं इधर कुआं उधर खाई राइट वेल दिस साइड एंड वैली ऑन द अदर साइड राइट तो बहुत हुआ अब हम किंग के हाथों मर मर के बोर हो गए हैं चलो अब ऐसा करते हैं प्रतिबंधपुरम से बाहर चलते किसी और के हाथ मरने का मजा लेते हैं लेट्स डाई इन द हैंड्स ऑफ द ब्रिटिश ऑफिसर्स नाउ वेरी फनी बट एक्चुअली इट इज़ नॉट फनी It shows, it highlights the pitiable, miserable condition of tigers. Marna tay hai.
राजा के हाथ मारो, ओके चॉइस आपके पास दूसरी भी है, ब्रिटिश ऑफिसर्स के हाथों मारो, कैसे मरेंगे आप बता दीजिए भाई, मरना पक्का। ये कंडीशन थी टाइगर्स की। आप देखिए थीम नंबर 3 कितना इंपॉर्टेंट है कि इंडिया के अंदर किस हद तक रेकलेस किलिंग ऑफ वाइल्ड एनिमल्स पर्टिकुलरली द टाइगर्स चल रहा था, आज भी चल रहा है, ठीक है। तो इसको कितने शानदार ढंग से कल्कि ने हाईलाइट किया। खैर अब थोड़ा हम इसको इसका फनी पार्ट और देखते हैं। व्हेन महाराजा हैड किल्ड 70 टाइगर्स, नो मोर टाइगर्स वर लेफ्ट इन द स्टेट ऑफ प्रतिबंधपुरम, सो व्हाट वुड ही डू, ही कॉल्ड अ दीवान, सेंट फॉर द दीवान। दीवान एक्चुअली इज अ वेरी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर एंड इन फैक्ट ही इज द ट्रबल शूटर ऑफ महाराजा। महाराजा जब भी प्रॉब्लम में आता है ये दीवानी है जो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। बट यहाँ पर हम एक बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन देखने वाले हैं बिटवीन महाराजा एंड द दीवान। महाराजा वॉन्ट्स टू कन्वे समथिंग बट द दीवान इज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड दैट कम्युनिकेशन। सो हाउ डज दिस मिसकम्युनिकेशन हैपन्स बिटवीन द महाराजा एंड द दीवान। सी इसका मजा लीजिए जरा। महाराजा ने क्या कहा, दीवान साहेब aren't you aware of the fact that 30 tigers still remain to be shot down by this gun of mine? Gun dikha raha hai, brandishing. He asked brand is tarah se gun dikhate hue maharaja ne brandishing karte hue maharaja ne diwan ki tarah bhi aise brandishing kar liya aur usko bol raha hai do you not know ki 30 more tigers are yet to be killed by this gun of mine? ab kisi ko gun aise kheench ke aap uske samne khadi kar do to pehle to zara kaampne lagega। सेम थिंग हैपेंड विद दीवान, शडरिंग एट द साइट ऑफ द गन, शडरिंग इज ट्रेम्बलिंग आउट ऑफ फियर साइट ऑफ द गन, दीवान क्राइड आउट। क्या कह रहा है, योर मेजेस्टी आई एम नॉट अ टाइगर, मुझे मत मार देना, मैं नहीं टाइगर हूँ। तो सीधा बात है, दीवान समझा नहीं, डर गया है। महाराजा ने क्या कहा, विच इडियट वुड कॉल यू अ टाइगर, मैंने कब कहा तुम टाइगर हो। अब दीवान और भी ज़्यादा बैफल हो गया, व्हाट डज ही से, नो एंड आई एम नॉट अ गन इवन, मैं गन भी नहीं हूँ। दीवान को समझ नहीं आया क्या कहना है। महाराजा ने क्या कहा, यू आर नाइदर अ टाइगर नॉर अ गन दीवान साहेब, आई समंड यू, आई कॉल्ड यू हियर फॉर अ डिफरेंट पर्पज। क्या पर्पज है महाराजा का, आई हैव डिसाइडेड टू गेट मैरिड, मैंने शादी करना ये डिसाइड किया। खैर अब दीवान तो कंफ्यूज है, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा, इस बात को भी नहीं समझेगा वो। क्या कह रहा दीवान, दीवान ने क्या, द दीवान बिगिन टू बैबल इवन मोर, ही वॉज बैबलिंग, वॉज नॉट एबल टू अटर प्रॉपरली। व्हाट डिड ही से, योर मेजेस्टी आई हैव टू वाइव्स ऑलरेडी, इफ आई मैरी यू, आई होप यू हैव अंडरस्टूड की वॉट हैज दीवान अंडरस्टूड, दीवान हैज अंडरस्टूड दिस, प्रोबेबली महाराजा वॉन्टेड टू मैरी द दीवान, दीवान से शादी करना चाहता है। दीवान ने यह समझा, क्या कह रहा है, मेरी दो बीवियां ऑलरेडी हैं महाराजा साहेब, वो ही दो तो संभल नहीं रही हैं, और आप और मुझे शादी कर लोगे तो तीन। खैर अब महाराजा बोला, डोंट टॉक नॉनसेंस, क्या नॉनसेंस बातें कर रहे हो, व्हाई शुड आई मैरी यू, व्हाट आई वॉन्ट इज अ टाइगर। अब दीवान फिर गलत समझेगा, देखो क्या कह रहा है, योर मेजेस्टी प्लीज थिंक इट ओवर, फिर से सोचिए जरा आपने इस डिसीजन पे, क्या योर एंसेस्टर्स वर मैरिड टू द स्वॉर्ड। पहले के टाइम पे जो बड़े बड़े राजा महाराजा होते थे वो कहते थे कि तलवार स्वॉर्ड उनकी दूसरी वाइफ है, क्यों, उसी के साथ वो युद्ध के मैदान में जाते थे, इन द बैटल फील्ड एंड दे यूज्ड टू किल मैनी ओपोनेंट्स यूजिंग दैट स्वॉर्ड। तो कहते थे कि आई हैव मैरिड दिस स्वॉर्ड, ये मेरी दूसरी वाइफ है। तो उसी एग्जाम्पल को ले रहा है, वो कह रहा है योर एंसेस्टर योर फोर फादर मैरिड द स्वॉर्ड, तलवार से शादी कर रखी थी, इफ यू लाइक, अब तो तलवार है नहीं, यू कैन मैरी द गन, बट अ टाइगर किंग इज मोर देन इनफ फॉर दिस स्टेट, इट डजंट नीड अ टाइगर क्वीन। तो व्हाट इज द दीवान अंडरस्टूड, प्रोबेबली महाराजा वॉन्ट्स टू मैरी अ टाइग्रेस। तो उसने कहा टाइगर किंग तो आप हो ही ऑलरेडी, एंड यू आर ऑलरेडी मोर देन इनफ, एक टाइगर किंग ही बहुत है इस स्टेट में, व्हाई आर यू ट्राइंग टू मैरी अ टाइग्रेस, इट डजंट नीड अ टाइगर क्वीन, अ टाइगर क्वीन नहीं चाहिए महाराजा साहब, प्लीज रिकंसीडर योर डिसीजन, डोंट मैरी अ टाइगर। अब महाराजा को समझ आया कि दीवान डर गया है और बहुत उल्टे सीधे आंसर्स दे रहा है, प्रोबेबली इज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, नाउ महाराजा इज मेकिंग द पॉइंट क्लियर। तो ये हमने ह्यूमर के एग्जाम्पल्स देखे।
The Maharaja gave a loud crack of laughter. I am not thinking of marrying either a tiger or a gun, Diwan Sahib. Na mere ko tiger se marriage karni hai na gun se. I really want to marry a girl from the ranks of human beings. Insaan se hi karunga, girl se hi karunga, human beings se. First you draw. Ab Maharaja ka plan ye tha, ye ab bataya. Please make your calculation, draw up your statistics of tiger populations in the different native states. All neighboring state में आप बताइए कि कहाँ कहाँ कितनी tiger population है. Okay? Next you may investigate if there is a girl I can marry in the royal family of a state with a large tiger population. Find out of those states where there is a large tiger population, in which state there is a girl in a royal family whom I can marry. So, whichever the state has a suitable girl in our royal family for marriage, as well as the highest, the largest tiger population, I will marry that girl. I hope you have understood why Maharaja is deciding this. Kya irada tha Maharaja ka? When this marital tie will be set up with the royal family of that neighboring state, वहाँ ये रिश्ता हो जाएगा तो महाराजा विल बी अलाउड फ्रीली टू गो टू द फॉरेस्ट ऑफ दैट फादर इन लॉज किंगडम एंड विल बी अलाउड टू किंग एज मैनी टाइगर्स एज ही वॉन्ट. ये इरादा है. तो रियल इंटेंशन ऑफ महाराजा इज नॉट टू मैरी. रियल इंटेंशन ऑफ महाराजा इज टू कंप्लीट द टैली ऑफ हिज 100 टाइगर्स. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाट काइंड ऑफ मैरिज इज दिस. यहाँ से क्वेश्चन आता है, विल महाराजा बी एबल टू लीड अ हैप्पी मैरिड लाइफ ऑफ दिस मैरिज. ये क्वेश्चन आता है. नो, आंसर इज अ बिग नो, बिकॉज दिस इज कॉल्ड अ मैरिज ऑफ कन्वीनियंस. दिस मैरिज इज नॉट बेस्ड ऑन लव एंड अंडरस्टैंडिंग. आइडियली अ मैरिज शुड बी बेस्ड ऑन लव एंड अंडरस्टैंडिंग. इज देयर एनी लव, एनी अंडरस्टैंडिंग बिटवीन दिस महाराजा एंड हिज वुड बी वाइफ? नो, नॉट एट ऑल. This is a marriage of convenience. Maharaja wants to kill the tigers only. So we can say as the answer, Maharaja's marriage is going to be an utter failure because it is not based on love and understanding. It is a marriage of convenience. They will not be able to lead a happy married life. Well, Khair, Diwan followed Maharaja's orders. He found the right girl from the right state which possessed a large number of tigers. Marriage took place. And Maharaja Jang Bahadur killed 5 or 6 tigers each time he visited his father-in-law's kingdom. Har baar 5 tiger marta tha. In this manner, 99 tiger skins adorned the walls of the reception hall of the Pratibandhapuram palace. 99 tigers hall mein wahan par tangi hue thi. Means Maharaja killed 99 tigers in this manner. Now coming to part number 5. Another problem is waiting for the Maharaja when he has killed 99 tigers. Now, iske baad kya hua? Maharaja Singh, Maharaja became very, very excited, very, very worried, very anxious. Maharaja's anxiety reached a fever pitch when there remained just one tiger to achieve his tally of 100. Keval ek tiger to aur hai. Only one more tiger left. He had this one thought during the day and the same dream at the night. उसी टाइगर का ध्यान है दिन रात. बाय दिस टाइम द टाइगर फार्म्स हैड रन एंड दिस इज द प्रॉब्लम. आप देखिए दूसरी प्रॉब्लम महाराजा के सामने आ गई. बाय दिस टाइम द टाइगर फार्म्स हैड रन ड्राई इवन हिज फादर इन लॉज किंगडम. प्रोबेबली देयर वर ओनली 29 टाइगर्स इन द फॉरेस्ट ऑफ हिज फादर इन लॉज किंगडम एंड महाराजा हैज किल्ड ऑल 29. ऑल्दो ही हैज रीच्ड टू द फिगर ऑफ 99, लेकिन अब नाइदर इन द प्रतिबंधपुरम नॉर इन द फादर इन लॉज किंगडम एक भी टाइगर बचा नहीं. अब क्या करें? ओनली वन मोर वॉज नीडेड. महाराजा सोच रहा है इफ ही कुड किल जस्ट वन मोर टाइगर, एक और टाइगर मिल जाए बस 100 हो जाए मेरे, ही वुड गिव अप टाइगर हंटिंग. वो ये टाइगर हंटिंग ये सब छोड़ देगा, बस एक चाहिए. महाराजा सोच रहा है ही हैड टू बी एक्सट्रीमली केयरफुल विद दैट लास्ट टाइगर, क्योंकि उसको याद है वॉट प्रिडिक्शन वॉज मेड बाई द चीफ astrologer of the state. He has to be very, very careful while killing the 100th tiger. Because death, according to the prediction, death will come from the 100th tiger. What had the late chief astrologer said?
Even after killing 99 tigers, the Maharaja should beware of the 100th. उसको बहुत सावधान रहना होगा. True enough. The tiger was a savage beast. Tiger तो एक wild beast है ना after all. One had to be wary of wary, मतलब very cautious, careful. But there was that 100th tiger to be. Where was that 100th tiger to be? कहाँ से मिलेगा? It seemed, देखिए ये यहाँ पर exaggeration use हुआ है, hyperbolic description है. एग्जैजरेशन, अतिशयोक्ति जिसको बोलते हैं आप हिंदी में, वो यहाँ पर लिटरी डिवाइस यूज हुआ. इट सीम्ड ईजियर टू फाइंड टाइग्रेस मिल्क देन अ लाइव टाइगर. लाइव टाइगर ढूंढना मुश्किल था. टाइग्रेस का मिल्क, शेरनी का दूध ढूंढना आसान था, पर लाइव टाइगर मुश्किल था. ये एक हाइपरबॉलिक एग्जैजरेटिव डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आया, सिचुएशन को हाईलाइट करने के लिए किया जाता है. खैर, Thus the Maharaja was sunk in gloom. Maharaja became very sad. From where to arrange the last tiger? Soon the happy news came. Happy news which dispelled the gloom, which removed the sadness. Kya? In his own state, sheep began to disappear frequently from a hillside village. Uske khud ke kingdom mein ek village se khabar hi aati hai. The sheep began. रीजन क्या हो सकता है? हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिसअपीयरेंस ऑफ द शीप? प्रोबेबली देयर वाज अ टाइगर हु वाज किलिंग दोज शीप. तो दिस वाज अ हैप्पी न्यूज फॉर महाराजा. ही कुड गो देयर एंड किल दैट टाइगर. बट महाराजा एंड दीवान, दे ऑल नीड टू कंफर्म कि वेदर इट वाज रियली अ टाइगर हु वाज किलिंग द शीप. पर पक्का करना होगा ना, कंफर्म करना होगा. ऐसा नहीं कोई आदमी मार रहा हो उनको. देखिए कैसे कंफर्म किया. It was first ascertained, confirmed, that this was not the work of Khadir Mia Sahib and Veerasami Naikar. ये दो लोग थे जो टाइगर मार सकते थे. क्यों? They were famous in the state. क्यों? Both famed for the ability to swallow the sheep whole. वो इतने बड़े खाने वाले थे कि दोनों ही पूरा का पूरा sheep एक बार में निगल सकते थे. तो पहले पक्का किया गया कि इनका काम तो नहीं है. ओके, व्हेन इट वाज कंफर्म्ड कि श्योरली कि उनका वहां काम नहीं था, तो श्योरली अ टाइगर वाज इट वर्क. पक्का टाइगर ही काम था. महाराजा वाज हैप्पी बियॉन्ड मेजर, वेरी हैप्पी कि इन दैट वे ही विल बी एबल टू किल द टाइगर. श्योरली टाइगर वॉज द विलेजर्स रेंट टू इन्फॉर्म द महाराजा. विलेजर्स महाराजा को खबर देने गए कन्फर्म करने की बात कि महाराजा साहेब देर इज अ टाइगर. शीप बिगिन टू डिसअपीयर. महाराजा इतना खुश हुआ. अब ये सटायर देखिए, बेहद इंपॉर्टेंट सटायर आपके सामने आ रहा है. महाराजा अनाउंस्ड अ 3 year एग्जेम्पशन फ्रॉम ऑल टैक्सेस फॉर दैट विलेज. देखिए एक साल नहीं, तीन साल के लिए उस गांव के लोगों का टैक्स माफ हो गया. 3 years एग्जेम्पशन फ्रॉम ऑल टैक्सेस फॉर दैट विलेज. कैसे है ये सटायर? वॉट इज द ग्राउंड ऑफ गिविंग एग्जेम्पशन फ्रॉम All taxes. Is it a right ground? No. What should be the ground of tax exemption? It should be need based. If people are starving, if people are not able to pay the taxes, then the ruler should consider, seeing their condition, okay, people can be given exemption from the taxes or their taxes can be reduced. But what is the ground? There is only a selfish motive, selfish interest of Maharaja. His personal desire is more important than a public reason. Wo kya hai? Ki he wants to complete his tally of killing 100 tigers. And this has become the ground of giving the tax exemption. How funny, right? So that's why it is very satirical. Kis tarah se khud ko dhyan mein rakhte hue decision liye jaate the, aur aaj bhi hamare rulers khud ko dhyan mein rakhte hain. Their selfish motive, selfish interest, their own personal goals are more important than making decisions on the public demand or public interest. So, yehi hua yahan par. Theek hai, Maharaja set out on the hunt at once. Turant Maharaja tiger hunt pe chal pada. The tiger was not easily found. It seemed as if, aisa lag raha tha, ki the tiger had wantonly hid itself in order to find out the Maharaja's will. अगर मिला नहीं आसानी से, वॉन्टनली, डेलिब्रेटली, नोइंगली, जानबूझकर, टाइगर हैड हिड हिमसेल्फ समवेयर
बिकॉज ही वॉन्टेड टू फ्लाउट मीन्स वॉन्टेड टू डिसोबे द महाराजाज विल. महाराजा को डिसोबे कर रहा था. महाराजा वॉज इक्वली डिटर्मिंड. महाराजा भी जाने को तैयार नहीं था वापस. डिटर्मिंड था. ही वॉज नॉट एबल नॉट डिड नॉट वॉन्ट टू लीव द फॉरेस्ट बिफोर किलिंग द टाइगर्स. खैर ही रिफ्यूज टू लीव द फॉरेस्ट अंटिल द टाइगर वॉज फाउंड. डेज पास्ट. महाराजाज फ्यूरी. महाराज फ्यूरी एंगर ऑब्स्टिनेसी हिज स्टबर्ननेस जिद. गुस्सा और जिद बढ़ते गए. माउंटेड अलार्मिंगली डेंजरसली राइट बढ़ता गया. जब नहीं मिला नतीजा क्या निकला. मैनी ऑफिसर्स लॉस्ट देयर जॉब्स. बेचारे कई ऑफिसर्स की नौकरी चली गई. क्यों? टाइगर नहीं मिल रहा. वेरी इंटरेस्टिंग. हाउ फनी राइट. और एक दिन वन डे महाराजा का गुस्सा राइट बहुत ही ज़्यादा था. व्हेन इज रेज इज एंगर इज फ्यूरी वॉज एट इट्स टॉप एट इट्स हाइट. क्या किया महाराजा. कॉल्ड द दीवान एंड ऑर्डर हिम टू डबल द लैंड टैक्स फोर्थविथ. जो चार पाँच दिन पहले ओनली फोर और फाइव डेज अगो जो टैक्सेस उसने ही हैड एग्जेम्प्टेड द विलेजर्स फ्रॉम पेइंग द टैक्सेस फॉर द नेक्स्ट थ्री ईयर्स उसी महाराजा ने चार दिन बाद उन्हीं लोगों के लिए क्या कर दिया है. डबल्ड द लैंड टैक्स फोर्थविथ इमीडिएटली. इन लोगों ने गलत खबर दी. टाइगर वाइगर कुछ नहीं है दर पे. डबल कर दो इनके टैक्स इसी समय से. देखिए वही बात आ रही. फिर सटायर है. वॉट शुड बी द ग्राउंड ऑफ गिविंग एग्जेम्पशन फ्रॉम द टैक्सेस और वॉट शुड बी द ग्राउंड ऑफ इंक्रीजिंग द टैक्सेस. वेरी फनी. यहाँ पर महाराजा के अपने इरादे हैं. अपनी सनक है. वेरी एक्सेंट्रिक वेरी स्ट्रेंज काइंड ऑफ अ किंग राइट. पब्लिक इंटरेस्ट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. हिज पर्सनल इंटरेस्ट इज मोर इम्पॉर्टेंट एंड दैट हैज बिकम द ग्राउंड ऑफ आइदर रिड्यूसिंग आइदर रिलैक्सिंग और आइदर इंक्रीजिंग द टैक्सेस. वेरी इंटरेस्टिंग. खैर देखते हैं. महाराजा का दीवान समझदार था. महाराजा को वार्निंग दे रहा है वो. सर द पीपल विल बिकम डिसकंटेंटेड. वो डिससेटिस्फाइड हो जाएंगे एंड देन अवर स्टेट विल फॉल अ प्रे टू द इंडियन नेशनल कांग्रेस. यू शुड रिमेंबर कि द स्टोरी बिलोंग्स टू द ब्रिटिश पीरियड एंड एट दैट टाइम इंडियन नेशनल कांग्रेस वॉज फाइटिंग अगेंस्ट द ब्रिटिश लॉन्चिंग इट्स मूवमेंट्स और सत्याग्रह एटसेट्रा टू फ्री द कंट्री फ्रॉम द ब्रिटिश रूल. और जो रिवोल्यूशनरीज थे जो फ्रीडम फाइटर्स थे जो देशभक्त लोग थे दे हैड जॉइंड द इंडियन नेशनल कांग्रेस. ठीक है. बट महाराजा कौन है. महाराजा तो एक तरह से ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव है. तो महाराजा के दीवान ने उसको एडवाइस किया कि पीपल विल गो एंड जॉइन द फ्रीडम मूवमेंट जॉइन द इंडियन नेशनल कांग्रेस. हमसे दुखी हो जाएंगे. ये भी एक तरह से सटायर है कि वॉट हैड बीन द ग्राउंड ऑफ ज्वाइनिंग द इंडियन नेशनल कांग्रेस. खैर महाराजा ने कुछ नहीं सुना. गुस्से में बोलता है ओके इफ पीपल विल गो एंड जॉइन द फ्रीडम मूवमेंट जॉइन द इंडियन नेशनल कांग्रेस देन दीवान साहब इन दैट केस यू मे रिजाइन फ्रॉम योर. तुम भी रिजाइन कर दो और जो चाहे करो. बहुत गुस्से में था महाराजा. खैर आई टोल्ड यू ऑलरेडी कि दीवान इज द रियल ट्रबल शूटर ऑफ महाराजा. यही है वो आदमी जो महाराजा की ट्रबल को दूर करेगा. द दीवान वेंट होम दैट इफ द महाराजा डिड नॉट फाइंड द टाइगर सून द रिजल्ट वुड बी कैटास्ट्रॉफिक मीन्स वेरी वेरी डिजास्ट्रस रिजल्ट वुड कम. ही फेल्ट द लाइफ रिटर्निंग टू हिम ओनली व्हेन ही सॉ द टाइगर विच हैड बीन ब्रॉट फ्रॉम द पीपल्स पार्क इन मद्रास एंड केप्ट हिडन इन द हाउस. देखिए कितना फनी है. टाइगर अरेंज हो गया है. वो तो टाइगर मिला नहीं विलेज वाला. दीवान हैज अरेंज द टाइगर फ्रॉम वेयर. पीपल्स पार्क इन मद्रास. आई होप यू नो वॉट इज दिस पीपल पार्क. पीपल पार्क इज नथिंग बट अ जू. मद्रास के उस समय मद्रास बोलते थे. नाउ इट इज नोन एज चेन्नई. वहाँ के जू से टाइगर अरेंज किया गया. उससे भी ज़्यादा मज़ेदार बात है कहाँ है टाइगर. वेयर द टाइगर हैज़ बीन केप्ट. केप्ट हिडन इन द हाउस ऑफ दीवान. आई होप यू कैन अंडरस्टैंड कि टाइगर की कंडीशन क्या होगी. टाइगर को कोई घर पे रख सकता है ना. इम्पॉसिबल. पर यहाँ रखा हुआ है तो कैसा टाइगर होगा. व्हाट काइंड ऑफ टाइगर इज दैट. वेरी पिटिएबल वेरी मिजरेबल कंडीशन वेरी पुअर थिन वीक बेचारा काइंड ऑफ अ टाइगर. उसकी हालत तो कुत्ते से भी ज़्यादा खराब होगी. टाइगर को बेचारे को घर पे रख लिया अन्य ला के. खैर देखा क्या करेंगे. और जू के टाइगर ऐसे ही होते हैं आप तो जानते हैं. सी दैट वन. एट मिडनाइट व्हेन द टाउन स्लेप्ट इन पीस दीवान एंड हिज एजेड ओल्ड वाइफ क्या किया.
dragged the tiger to the car and shoved it, pushed it into the seat. देख रहे हैं टाइगर की कंडीशन, उसको बेचारे को घसीट के एक कमरे से ले आए घर के बाहर एंड पुशिंग इट बैक सीट ऑफ द कार, उसको धक्के दे दे करके कार के पीछे वाली सीट पे रखा। आपको समझ में आओगे कि टाइगर कितना बेचारा है, राइट? हाउ मिजरेबल, हाउ पिटिएबल, हाउ पुअर इज द कंडीशन ऑफ द टाइगर। ठीक है, ऐसा तो कुत्ते के साथ भी आप करेंगे तो वो काट लेगा, बट ये तो टाइगर इज वेरी पुअर। खैर, दीवान हिमसेल्फ ड्रोव द कार स्ट्रेट टू द फॉरेस्ट जहाँ महाराजा वॉज हंटिंग। वेन दे रीच द फॉरेस्ट मिड नाइट, वेन दे रीच द फॉरेस्ट, अब टाइगर को कार की बैकसीट से बाहर निकालने का टाइम है। वेन द महाराज सॉरी दीवान ट्राइड टू पुल आउट द टाइगर फ्रॉम द बैक सीट ऑफ द कार, टाइगर ने क्या किया? सी दिस इंटरेस्टिंग लाइन, द टाइगर लॉन्च्ड इट्स सत्याग्रह। आई होप यू रिमेंबर दिस वर्ड सत्याग्रह फ्रॉम द फ्रीडम मूवमेंट ऑफ इंडिया। इंडियन नेशनल कांग्रेस बार बार अंग्रेजों के अगेंस्ट में सत्याग्रह लॉन्च कर देते, सत्य के लिए आग्रह, प्रोटेस्ट फुल ऑफ नॉन वायलेंस बेस्ड ऑन ट्रुथ। टाइगर वैसा ही सत्याग्रह कर रहा है, एक्चुअली दिस इज अ सटायर ऑन दैट काइंड ऑफ सत्याग्रह। कल की आपसे कहना चाहते हैं कि इंडिया की जो फ्रीडम है किसी सत्याग्रह वत्याग्रह से नहीं मिली है, ठीक है? तो ऐसे सत्याग्रह बहुत हुए और अंग्रेज हमें छोड़ के इसलिए नहीं गए, सी दैट वन। वैसा ही सत्याग्रह जिस सत्याग्रह से किसी को कोई फर्क ना पड़ता हो, वैसा सत्याग्रह आप समझ लीजिए टाइगर ने लॉन्च कर दिया। क्या कह रहा है? रिफ्यूज टू गेट आउट ऑफ द कार। व्हेन दीवान इज ट्राइंग टू पुल द टाइगर आउट ऑफ द कार, टाइगर रिफ्यूज टू कम आउट, कह दिया मैं नहीं आता। वेरी फनी, सी दैट वन। दीवान वॉज थॉरली टायर्ड, थॉरली एग्जॉस्टेड इन द एफर्ट्स टू हॉल मीन्स टू पुल द बीस्ट आउट ऑफ द कार। बड़ी मुश्किल से उसको टाइगर को कार से बाहर लाए एंड पुश इट डाउन द हंटिंग ग्राउंड, किसी तरह से वहां पहुंचाया। नेक्स्ट डे मॉर्निंग फॉलोइंग डे द सेम टाइगर वॉन्डर्ड इन टू द महाराजा'स प्रेजेंस। टाइगर महाराजा के सामने था, स्टूड इन अ हम्बल सप्लीकेशन। टाइगर और महाराजा आमने सामने। हाउ इज द टाइगर स्टैंडिंग बिफोर द महाराजा? सी दिस वर्ड, इंपॉर्टेंट वर्ड, हम्बल सप्लीकेशन। आप समझते हैं वॉट इज हम्बल सप्लीकेशन? ऐसे इस तरह से जैसे खड़ा हो, जैसे हम किसी के सामने ऐसे खड़े हो जाए, करिए जो करना है इस कंडीशन में। हम्बल सप्लीकेशन, सीधा कंडीशन ऑफ द टाइगर, हाउ पुअर। जैसे कह रहा हो टाइगर, मास्टर व्हाट डू यू कमांड ऑफ मी, मेरे लिए क्या ऑर्डर, मुझे मारना है, मारिए प्लीज, ऐसे कह रहा हो। इट वॉज विद बाउंडलेस जॉय दैट द महाराजा टुक केयरफुल एम एट द बीस्ट। बहुत नजदीक से एम किया महाराजा ने और फायर द बुलेट, और बुलेट फायर होने की देर थी, द टाइगर फेल इन अ क्रम्पल्ड हीप। वो पहले से आधा सा तो मरा हुआ वैसे ही था, ठीक है, तुरंत मर गया, क्रम्पल्ड हीप ढेर हो गया। आई हैव किल्ड द 100th टाइगर, महाराजा इज वेरी हैप्पी, द टैली ऑफ 100 टाइगर ओवर, फिनिश्ड, कंप्लीटेड, माय वॉ, माय शपथ हैज बीन फुलफिल्ड। Maharaja was overcame with elation. And what did he order? Ordering the tiger to be brought to the capital in a grand procession. Ek grand jaloos ke saath Maharaja ne order kiya ki dead body, carcass of the tiger ko capital mein laya jaye. Theek hai? And aisa order de karke Maharaja hastened away. He went away in his car. He's very happy. Well, this is the end of the video number 3. And final and the fourth video, please wait for it. Thank you. Have a nice day.